हेलो बच्चों। बच्चों इस वीडियो में हम सेंटेंस कनेक्टर पे डिस्कस करेंगे, राइट। चलिए देखते हैं। इसमें है फर्स्ट सेंटेंस इज माय आंट बर्न्ट हर हैंड शी वाज ब्रेकिंग अ केक सॉरी बेकिंग अ केक। माय आंट बर्न्ट हर हैंड शी वाज बेकिंग अ केक वाइल से इसको कनेक्ट करना है, राइट। तो कैसे करेंगे? इसका होगा माई आंट बर्न्ट हर हैंड, ठीक है। इसको हम ऐसे करेंगे, माई आंट बर्न्ट हर हैंड। कब जलाया उसने अपना हाथ? वाइल में जब, वाइल सी वाज बेकिंग अ केक, ठीक है। माई आंट बर्न्ट हर हैंड वाइल सी वाज बेकिंग अ केक, ठीक है। मेरी आंट ने अपना हाथ जलाया जब वह केक पका रही थी, है ना, जब वह केक को बेकिंग कर रही थी, राइट। तो इसमें एक ही सेंटेंस में इसको कन्वर्ट करना है। तो यहाँ वाइल यहाँ पे लग जाएगा, वाइल से करना है क्योंकि यहाँ ब्रैकेट में वाइल दिया है, ठीक है बच्चों। वाइल दिया है ना, ये देखो, वाइल से करना है हमें। तो वाइल सी वाज बेकिंग अ केक, तो सी का जो एस है वो स्मॉल हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ कैपिटल इसलिए था, ये न्यू सेंटेंस था। इन छोटी छोटी बातों का आपने ध्यान रखना है। यहाँ से फुल स्टॉप हट जाएगा और यहाँ लास्ट में लग जाएगा। माई आंट बर्न्ट हर हैंड वाइल सी वॉज बेकिंग अ केक, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। रीना डिड नॉट गो टू स्कूल सी हैड नॉट फिनिश्ड हर होमवर्क। इसको एज से कनेक्ट करना है। किससे करना है? एज से, ठीक है। तो रीना डिड नॉट गो टू स्कूल, रीना स्कूल नहीं गई। सी हैड नॉट फिनिश्ड हर होमवर्क, उसने अपना होमवर्क नहीं किया, फिनिश नहीं किया। तो रीना स्कूल क्यों नहीं गई? क्योंकि उसने अपना होमवर्क फिनिश नहीं किया। तो एज मीन्स क्या होता है? एज मीन्स क्योंकि भी होता है बच्चों। एज मीन्स जैसे भी होता है, ठीक है। और एज मीन्स क्योंकि भी होता है, क्योंकि। तो ये सेंटेंस कनेक्टर है तो इसका मीनिंग क्योंकि होगा यहाँ पे, राइट। तो इसका आ जाएगा रीना डिड नॉट गो टू स्कूल एज, यहाँ फुल स्टॉप हट जाएगा, ठीक है। एज सी का एस स्मॉल हो जाएगा, एज सी हैड नॉट फिनिश्ड हर होमवर्क, राइट। रीना डिड नॉट गो टू स्कूल एज सी डिड नॉट फिनिश्ड हर होमवर्क, ठीक है। चलिए नेक्स्ट इज वी टुक अ टैक्सी। एक सेंटेंस ये है, देयर वर नो बसेस ड्यू टू अ स्ट्राइक बाय द एम्प्लॉइज। और इसको करना है सिंस से कनेक्ट। किससे करना है? सिंस से, ठीक है। तो वी टुक अ टैक्सी, हमने एक टैक्सी ली। देयर वर नो बसेस, बस नहीं थी। ड्यू टू मीन्स के कारण, आ स्ट्राइक बाय द एम्प्लॉइज, एम्प्लॉइज के द्वारा, यानी जो नौकरी पेशा लोग होते हैं उनके द्वारा जो स्ट्राइक की गई, हड़ताल की गई, उसके कारण बस नहीं थी, ठीक है। तो क्या आएगा? इसको सिंस से करना है। तो सिंस मीन्स होता है चूंकि, ठीक है, चूंकि। तो वी टुक अ टैक्सी सिंस, यहाँ सिंस आ जाएगा, फुल स्टॉप हट जाएगा, ये टी स्मॉल आ जाएगा यहाँ पे। वी टुक अ टैक्सी, राइट। देयर वर नो बसेस ड्यू टू अ स्ट्राइक बाय द एम्प्लॉइज, राइट। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। इसमें ऐसे ही बता रहा हूँ मैं, इसमें सॉल्व नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। इनका मतलब आंसर नहीं कर रहा हूँ, आप खुद करेंगे इनको प्रैक्टिस, मैं केवल समझा रहा हूँ, राइट। डी देखिए, ही लेफ्ट हिज हाइडिंग प्लेस, उसने अपना हिडिंग प्लेस या हाइडिंग भी बोलते हैं, उसने अपना हिडिंग प्लेस छोड़ दिया था। इट बिकेम डार्क, क्योंकि इट बिकेम डार्क, अंधेरा हो गया था। दूसरा सेंटेंस है इट बिकेम डार्क, इसको व्हेन से कनेक्ट करना है हमने, ठीक है। तो क्या आएगा? ही लेफ्ट हिज हाइडिंग प्लेस व्हेन
इट फुल स्टॉप हटेगा, इट का आई स्मॉल हो जाएगा। व्हेन इट बिकेम डार्क, राइट। ही लेफ्ट हिज हाइडिंग प्लेस, उसने अपना हाइडिंग प्लेस या हिडिंग प्लेस छोड़ दिया था जब अंधेरा हो गया था। नेक्स्ट चीज ई है, यू आर वेरी हार्ड वर्किंग, यू आर बाउंड टू गेट सक्सेस। एज से इसको कनेक्ट करना है, ठीक है। तो क्या होगा, यू आर वेरी हार्ड वर्किंग, तुम बहुत हार्ड वर्किंग, हार्ड वर्किंग मीन्स होता है डेलीगेंट, मेहनती, ठीक है। यू आर वेरी हार्ड वर्किंग, तुम बहुत हार्ड वर्किंग हो, मेहनती हो। यू आर बाउंड टू गेट सक्सेस, आप जो है बाउंड टू गेट सक्सेस यानी आप सक्सेस प्राप्त करने के बाउंड में हो। बाउंड मीन्स बाध्य होना, बाउंड मीन्स बाध्य होना, ठीक है। यू आर वेरी हार्ड वर्किंग, तुम बहुत हार्ड वर्किंग हो, मेहनती हो। यू आर बाउंड टू गेट सक्सेस, तुम सफलता पाने के लिए बाध्य हो, ठीक है। तो इसको एज से कनेक्ट करना है बच्चों, हमने किससे करना है, एज से, ठीक है। तो क्या होगा इसमें, एज मीन्स क्योंकि, इसको पहले कर लेंगे हम, एज यू आर हार्ड वर्किंग, इस तरह से आ जाएगा, एज यू आर हार्ड वर्किंग, ठीक है। एज यू आर वेरी हार्ड वर्किंग, वेरी है उसमें, एज यू आर वेरी हार्ड वर्किंग, कॉमा, यहाँ कॉमा लग जाएगा, ठीक है। यू आर बाउंड टू गेट सक्सेस, राइट। यू आर बाउंड टू गेट सक्सेस, इस तरह से आएगा ये, ठीक है। नेक्स्ट है, अ सेल फोन इज एन इसेंशियल आइटम, ठीक है। अ सेल फोन, ये वाला एफ वाला, अ सेल फोन इज एन इसेंशियल आइटम दीज डेज, इन दिनों सेल फोन जो है एक इसेंशियल आइटम है, एक जरूरी आइटम है, जरूरी सामान है। यू शुड ऑलवेज कीप इट विद यू, यू शुड ऑलवेज कीप इट विद यू, तुम्हें इसे हमेशा अपने पास रखना चाहिए। इसको बिकॉज से कनेक्ट करना है, तो आप इसको पहले ले आएंगे, वाई कैपिटल हो जाएगा क्योंकि इसको सेंटेंस हमने इससे बिगिन करना है। यू शुड ऑलवेज कीप इट विद यू, है ना। तो इट नहीं आएगा तब इसमें, इट, क्योंकि इट किसके लिए आया है, इट सेल फोन के लिए आया है। तो आपने इट की जगह क्या लिख देना है, अ सेल फोन लिख देना है। यू शुड ऑलवेज कीप अ सेल फोन विद यू, ठीक है। क्या आएगा इसमें, यू शुड ऑलवेज कीप, इट की जगह क्या आ जाएगा, अ सेल फोन, क्योंकि सेल फोन के लिए इट आया है। यू शुड ऑलवेज कीप अ सेल फोन विद यू बिकॉज इट इज, अब यहाँ पे इट आ जाएगा, ठीक है। यहाँ सेल फोन की जगह इट आ जाएगा, राइट। बिकॉज इट इज एन essential आइटम दीज डेज, क्योंकि इन दिनों ये एक इसेंशियल आइटम है, ठीक है बच्चों। चलिए, जी इज, द डैकोइट्स एंटर्ड आवर हाउस, डैकोइट्स मीन्स होता है डाकू, डाकू ने हमारे घर में प्रवेश किया। वी वर स्लीपिंग देन, तब हम सो रहे थे, इसको वाइल से कनेक्ट करना है, राइट। तो सिंपल है, क्या होगा, क्या होगा इसमें, द डैकोइट्स एंटर्ड आवर हाउस
द dacoit एंटर्ड आवर हाउस, वी वर स्लीपिंग देन। क्या होगा बच्चों? while we were sleeping, while पहले आ जाएगा, while we were sleeping, ठीक है, the dacoits entered our house। कैसे होगा? while we were sleeping, जब हम सो रहे थे, ठीक है, while we were sleeping, comma, the dacoits entered our house, dacoit ने हमारे घर में एंटर किया। ठीक है, इस तरह से आएगा। एच है, ही डज नॉट ओबे ऑर्डर्स, ही डज नॉट ओबे ऑर्डर्स, ही विल बी पनिश्ड। ठीक है, इसको इफ से कनेक्ट करना है हमने। ही डज नॉट ओबे ऑर्डर्स, वह ऑर्डर्स का पालन नहीं करता है, ही विल बी पनिश, उसको पनिश किया जाएगा। इसको इफ से कनेक्ट करेंगे हम, तो इफ पहले आ जाएगा, इफ ही डज नॉट ओबे ऑर्डर्स ही विल बी पनिश्ड। ठीक है, इफ ही डज नॉट ओबे ऑर्डर्स, इस तरह से आएगा, इफ आई कैपिटल, इफ ही डज नॉट ओबे ऑर्डर्स, कॉमा, ही विल बी पनिश्ड। ठीक है बच्चों, he will be punished. If he does not obey orders, he will be punished. Right? यहाँ कॉमा लग जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। मिस्टर दास सोल्ड ऑल हिज फर्नीचर, मिस्टर दास ने अपना सारा फर्नीचर बेच दिया। ही लेफ्ट फॉर कनाडा, वह कनाडा के लिए निकल गए। तो बिफोर से आएगा, बिफोर से हमने इसको कनेक्ट करना है। तो क्या होगा? मिस्टर दास सोल्ड ऑल हिज फर्नीचर, मिस्टर दास ने अपना सारा फर्नीचर बेच दिया। ठीक है, बिफोर, यहाँ पे बिफोर आ जाएगा, बिफोर ही लेफ्ट फॉर कनाडा, अपने कनाडा जाने से पहले, फुल स्टॉप हटके बिफोर लग जाएगा और एच स्मॉल हो जाएगा। ठीक है, मिस्टर दास सोल्ड ऑल हिज फर्नीचर बिफोर ही लेफ्ट फॉर कनाडा। बच्चों फुल स्टॉप जरूर हटाना है इसमें, अगर आप उसको नहीं हटाते हो, यहाँ एच स्मॉल नहीं करते हो, क्योंकि यहाँ जो ये तो नया सेंटेंस था। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे स्मॉल नहीं करते हो इसको, तो आपके नंबर कट सकते हैं। ठीक है, मिस्टर कर सकते हैं, क्या कटेंगे? वो गलती तो यही है ना, पंक्चुएशन की गलती हो जाएगी। मिस्टर दास सोल्ड ऑल हिज फर्नीचर बिफोर, फुल स्टॉप हटके एच स्मॉल, ही लेफ्ट फॉर कनाडा, इस तरह से, ही लेफ्ट फॉर कनाडा। ठीक है, इस तरह करना। नेक्स्ट देखिए, इस वीडियो का लास्ट है, आई शैल वेट फॉर यू, आई शैल वेट फॉर यू, मैं आपका वेट करूंगा, यू कम बैक, तुम वापस आओगे। ठीक है, अनटिल, तो क्या होगा? आई शैल वेट फॉर यू अनटिल यू कम बैक, मैं आपका वेट करूंगा जब तक तुम वापस नहीं आते। ठीक है, आई शैल वेट फॉर यू, क्या आएगा बच्चों? आई शैल वेट फॉर यू, आई शैल वेट फॉर यू, मैं आपका वेट करूंगा, अनटिल यू कम बैक, अनटिल यू कम बैक, जब तक आप नहीं आ जाते। आई शैल वेट फॉर यू अनटिल यू कम बैक। ठीक है, मैं आपका वेट करूंगा जब तक आप नहीं आ जाते। ठीक है, तो अनटिल मीन्स क्या होता है? जब तक नहीं। ठीक है, जब तक नहीं, तो आई शैल वेट फॉर यू अनटिल यू कम बैक। ठीक है बच्चों, चलिए, तो बच्चों इस वीडियो में इतना ही था, आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए। सेंटेंस कनेक्टर ये बोर्ड एग्जाम में ज़रूर आते हैं। ठीक है, चलिए, टिल देन टेक केयर,
and goodbye. Thank you.